दोस्तों, कुत्तों को दुनिया का सबसे वफादार जानवर कहा जाता है, लेकिन आपने कई बार नोटिस किया होगा कि कुत्ते आकर इंसानों के प्राइवेट पार्ट्स को सूंघने लगते हैं। ऐसा कई बार एक दूसरे के साथ भी करते हैं, लेकिन सवाल उठता है वो ऐसा क्यों करते हैं। तो चलिए जान लेते हैं। दोस्तों, इंसानों की नाक में 5 से लेकर 10 मिलियन तक रिसेप्टर्स होते हैं, जिनकी वजह से हम सूंघ पाते हैं। वहीं कुत्तों में 250 से लेकर 300 तक रिसेप्टर्स होते हैं, इसीलिए उनके सूंघने की शक्ति बहुत ज्यादा होती है। लेकिन अब सवाल ये उठता है कि वो हमारे प्राइवेट पार्ट्स को ही क्यों सूंघते हैं। असल में हमारे प्राइवेट पार्ट्स के पसीने में एप्रोप्राइन ग्लैंड होते हैं, जिनमें स्पेशल इन्फॉर्मेशन होती है, जैसे कि आपको कोई बीमारी है या नहीं, आपकी उम्र कितनी है, आप पुरुष है या महिला। इसीलिए वे ये सभी जानने के लिए आकर प्राइवेट पार्ट्स को सूंघते हैं। तो ये थे कुछ अमेजिंग फैक्ट्स। वीडियो को शेयर जरूर करें दोस्तों।